अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये है जी मज़दा गाड़ी है। एवरी की तरह है, मोनोग्राम मज़दा है, मगर इसका डैशबोर्ड, इसका इंजन सब कुछ एवरी की तरह है। मोनोग्राम मज़दा क्या लगा हुआ है, मगर सब कुछ इसका एवरी की तरह होता है। इंजन साइन इसका आ रहा है और गाड़ी मिसिंग कर रही है। इंजन मिस फायरिंग कर रहा है। चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। वीडियो से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। इसको हम स्कैन करेंगे हम इसको सुजुकी पे। देख रहे हैं एवरी पे हम करेंगे। एवरी आ गया ना, ओके हो गया। P0303 कोड है इसका। 3 सिलेंडर मिस फायर, ठीक है जी। जो 3 नंबर सिलेंडर इसका है वो मिस फायरिंग कर रहा है। तो चेक करते हैं कि ये मिस फायरिंग क्यों हो रही है और क्या वजह है। जाते हैं मैक और कोड करते हैं क्लियर, ओके हो गया। लाइट होगी ऑफ, गाड़ी मिसिंग कर रही है। गाड़ी की जो मिसिंग है वो वहीं की वहीं है, मगर कोड जो है वो वॉश हो गया है। इंजन लाइट ऑफ हो गई है, दोबारा इंजन लाइट नहीं आ रही। इसका मतलब ये है कि वायरिंग में मसला नहीं है, इग्निशन कोयल में मसला नहीं है, स्पार्क प्लग में मसला नहीं है। देख रहे हैं आप, इग्निशन कोयल बोल रही है, करंट निकाल रही है और शॉर्ट भी नहीं है। मगर 3 नंबर जो सिलेंडर है वो मिस फायरिंग कर रहा है, मिस फायरिंग हो रही है। इग्निशन कोयल कहीं से भी शॉर्ट नहीं है। ग्रिप उतारा है इंजेक्टर का 3 नंबर सिलेंडर का, इसमें पल्स आ रहे हैं। जैसे ही ग्रिप उतारा है तो डैशबोर्ड में इंजन लाइट जो है वो ब्लिंक करना शुरू हो गई है। मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखें आप, इंजन लाइट ब्लिंक करना शुरू हो गई है। कोड आ रहा है P0303, 3 नंबर सिलेंडर मिस फायरिंग का। मसला इसके हेड के अंदर है। क्लियर हो गया, लाइट ऑफ हो गई। ग्रिप उतारने की वजह से ये मसला आया और गाड़ी मिसिंग वैसी की वैसी कर रही है। और एसी पे तो बहुत मिसिंग करती है, इंतहा की मिसिंग। अभी एसी ऑन करेंगे ना, ऑन हो गया। देख रहे हैं बहुत इंजन जो है वो मिसिंग कर रहा है बहुत ज़्यादा। ये आप देख रहे हैं गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है, जिसकी वजह से गाड़ी फ्यूल एवरेज नहीं दे रही। फ्यूल एवरेज में बहुत मसला है। इस इसमें क्या मसला है। मगर मैं कहता हूँ पहले इसका जो है ना स्पार्क प्लग खोल लेते हैं और चेक कर लेते हैं कि स्पार्क प्लग में क्या मसला है। देखिए ना, स्पार्क प्लग बिल्कुल लाल सुर्ख A1 है, कुछ भी नहीं स्पार्क प्लग को। स्पार्क प्लग ठीक है। मैं कह रहा हूँ इसके हेड के अंदर मसला है, या इसका गैसकेट लीक है, या इसके 3 नंबर सिलेंडर के जो वाल हैं वो सही नहीं है। इंजन इसका डाउन करना पड़ेगा। तो करते इंजन डाउन। पहले चेक कराया, जो हमारे मैकेनिक हैं उन्होंने चेक किया है, शकील साहब ने। उन्होंने कहा है कि इसके हेड के वालों के अंदर मसला है या इसके गैसकेट में मसला है, इसलिए इंजन डाउन कर दिया है। ये आप देख रहे हैं,
इंजन डाउन हो गया। आप इसमें चेक करेंगे और इस पर काम होगा। आप सब कुछ खुल गया है। गैसकेट ये आप देख रहे हैं, ये गैसकेट लीक है। इसका मिसिंग की वजह यह थी कि इसका गैसकेट लीक है और इसके वाल डैमेज हो गए हैं, वो लीक कर गए हैं। ये हेड फेस हो गया, इसका इंजन के वो जो हेड होता है ये फेस हो गया, और इसके जो सिलेंडर इसके वाल हैं वो हो गए चेंज, मुकम्मल चेंज कर दिए। गाड़ी इसकी हीटअप हुई है। ये इस कंपनी के वाल हैं, ये मुकम्मल नहीं डाल दिए हैं। गैसकेट ये नया आ गया इसका ओरिजिनल, ये गैसकेट लीक है। ये इनटेक नया मंगा लिया है। जो फॉल्ट था इसमें, फॉल्ट ये था कि वाटर जैकेट ये आप देख रहे हैं, ये नई वाटर जैकेट है इसकी, ये पूरी पूरी मुकम्मल चेंज कर दी है। ये पुरानी वाटर जैकेट है, ये जैकेट लीक थी। यहाँ से पानी लीक होने की वजह से, पानी कम होने की वजह से गाड़ी गर्म हुई है। गर्म होने की वजह से ये मसला इनको आया है। इंजन सैन आया तो फिर गाड़ी ले आए, मैंने चेक किया, मगर मसला जो था वो था इसके हेड के अंदर। गैसकेट इसका लीक कर गया और इसके वाल। ये इसका इंजन है, इंजन इसका ठीक है। जो इसके 3 सिलेंडर हैं, सिलेंडर में कोई मसला नहीं है। ये सारा मुकम्मल काम इसका हो गया। ये कूलेंट मंगा लिया है, अब इसमें डालेंगे कूलेंट ताकि दोबारा कुछ चीज़ जंग ना पकड़े। ये इसका रेडिएटर कैप मुकम्मल जनरल साथ लगा हुआ है। पहले वाला जो रेडिएटर कैप है वो इसका ओरिजिनल नहीं है, ये आम सा लगा हुआ है। और जो इसकी जैकेट है उसको भी जंग लगा हुआ है, कूलेंट ना डालने की वजह से। ये अब इंजन को मुकम्मल तैयार कर लिया है, मुकम्मल फिटिंग हो गई है। अब इसको बॉडी के साथ फिटिंग कर रहे हैं इसकी मुकम्मल, गाड़ी में इसको अब फिट करेंगे। ये आप देख रहे हैं। अब पूरी वीडियो नहीं बना सके हैं वरना बहुत टाइम लग जाता है उस पर। असल जो फॉल्ट था इसका हेड के अंदर, इलेक्ट्रिकल फॉल्ट नहीं था जो मैंने दिखाया आपको। माशाल्लाह हमारे जो मैकेनिक हैं शकील साहब बहुत ईमानदार आदमी है, अच्छा काम करते हैं बहुत। उन्होंने माशाल्लाह काम एवन कर दिया इसका। माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया, पूरी फिटिंग माशाल्लाह हो गई। एक एक चीज़ माशाल्लाह अपने जगह पर लग गई। माशाल्लाह स्विच हो गया ऑन, गाड़ी करते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं। माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया। गाड़ी माशाल्लाह A1 है। एक एक चीज़ अपनी जगह फिटिंग हो गई है मुकम्मल। इसकी EFI वायरिंग, मुकम्मल इंजन, माशाल्लाह गाड़ी बेहतरीन हो गई है। फॉल्ट सिर्फ की गैसकेट के था, वो लीक था और वाल लीक थे। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कैम करें। अल्लाह हाफ़िज़।